डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। टाइपिंग का पहला टेस्ट है आपका। बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे हमने पूछना है। आप मुझे ये बताएं कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है? क्रिस्टोफर लैथम शोलिस। वेरी गुड, शाबाश बेटा। ठीक है, आप रेडी हैं तो टाइप करना शुरू करें, फिर देखते हैं कि आप हमें क्या स्कोर देते हैं। हाँ जी, वेरी गुड। स्कोर है आपका 43। बेटा, इस हिसाब से आपका स्कोर 50 से कम और 40 से ऊपर है, तो आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, ये अच्छा स्कोर है।